There are some WhatsApp chats that have that are believed to be leaked in the RG Kerr Hospital. The chat has been leaked between three students, where the students have been discussing, can be seen in fact discussing the incident that has transpired that very night. But of course, I have this open over here, if we can in fact show that to our viewers. They're asking, kal ja khobar pabi lo jai muk lukhanor jayega pabi na. So they're of course conversing in Bengali over here. They're asking what transpired yesterday is in fact very shameful, and what will be done about it as well. This is of course a chat that had taken place at around 11:47 p.m. You can see the timestamp over here, 11:47, 11:48 in the night. In this first chat, the student is writing in their WhatsApp group that no one will be able to face what is happening today from tomorrow morning. The second person writes, if you lie down at night and think about it, you will get a headache. And the third person writing over here, what has happened, this is of course, you can see the timestamps over here, 11:47, 11:48 p.m. at night. Meanwhile, a third chat has come out as well with regards to someone questioning, why was she killed? They're stating that some medico was involved as well. Someone has come about to state, we are training monsters and failing as teachers. This chat is of course the timestamp is 12:31 a.m. One of the students has written that a medico was involved. There's another student writing, yes, but why killed? And in response to that, one is answering, because we are training monsters and failing as teachers. As you can see, this was done at 12:31 a.m. In the night. So this of course raises questions with regards to the timeline. When did the incident take place? Did it really take place at 4 o'clock in the night, or was that just the police report of what exactly is underway? Renik, you've accessed these chats. Some explosive information coming in, raising new doubts with regards to the timeline of the case. एकदम देखिए, पुलिस की तरफ से एक टाइमलाइन दिया गया था जिसमें कहा जा रहा था कि पुलिस के पास भी जो सीसीटीवी फुटेज बरामद हुआ है उसमें दिखा जा रहा है कि ये जो लड़की जिसका मौत हुआ है, ये लड़की रात को 11 बजे के करीब ये सेमिनार हॉल में घुस रहा है, और उसके बाद ही उनका जो तीन कॉलीग उनको भी सेमिनार हॉल की तरफ जाने का तस्वीर सीसीटीवी फुटेज में मिला है, वो भी 11 बजे के आसपास। मगर पुलिस की तरफ से जो कहा जा रहा था कि वो लोग रात के 3 बजे के आसपास वो लोग उधर से निकल गए, उसके बाद ही संजय रॉय जिसको पुलिस तरफ से गिरफ्तार किया गया, वो 4:03 पर उधर एंटर किए थे, 4:37 पर पूरा क्राइम खत्म करने के बाद वो लौट गए थे। मगर ये जो व्हाट्सएप चैट एक सामने आया है, दो व्हाट्सएप चैट सामने आए हैं जिसमें कहा जा रहा है कि रात को 11:47 पर यह चैट हुआ है, जिसमें कहा जा रहा है कि कल जो खबर मिलेगा वो खबर सुनने के बाद मुंह दिखाने का लायक नहीं रहेगा। और दूसरा एक लिखा है कि आज रात में इस तरीके का जो घटना घटा है, ये सुनने के बाद माथा खराब हो रहा है, यानी दिमाग घूम जा रहा है कि इस तरीके का एक घटना घटा है। तो इसे इधर से एक सवाल आता है कि किस तरीके का घटना का बातचीत हो रहा था। ये व्हाट्सएप जो ग्रुप चैट है, इस ग्रुप चैट को स्टूडेंट की तरफ से ये ग्रुप चैट किया गया था, स्टूडेंट्स का ग्रुप चैट है, और इससे एक सवाल आता है कि किस तरीके का घटना घटा है, क्या है ऐसा घटना घटा है जिसमें मुंह दिखाने का लायक नहीं रहेगा, इस तरीके का बयान आता है। मगर दूसरा जो चैट सामने आया है वो और भी ज्यादा एक्सप्लोसिव है, क्योंकि दूसरा चैट में डायरेक्टली कहा जा रहा है कि ये जो पूरा घटना, ये घटना के साथ मेडिको स्टूडेंट्स लोग इन्वॉल्व है, मेडिको इन्वॉल्व है। और उसी चैट को मेंशन करते हुए किसी एक ने लिखा है, किसी एक स्टूडेंट की तरफ से लिखा गया है, यस बट वाई एंड वाई किल्ड, ये लाइन को मेंशन करना पड़ेगा, क्योंकि वाई किल्ड मतलब ये जब चैट किया गया है रात को 12:30 बजे, ये 12:30 बजे बोला जा रहा है, क्यों मारा गया, तो किसको मारने का खबर, किसको मारने के बारे में इधर बातचीत हो रहा था, यही सवाल बार बार से सामने आएगा। क्योंकि जो घटना पुलिस की तरफ से कहा जा रहा है कि रात को 4 बजे संजय राज जब घुसा, संजय राज की तरफ से ये घटना घटाया गया, मगर रात को 12:30 बजे तो किसका मौत का खबर आया था, जिसके वजह से ग्रुप में इस तरीके का चैट हो रहा था, जिस चैट में बोला जा रहा था क्यों उनको मारा गया,
कि ग्रुप में ऐसा चैट हुआ कि इस तरीके का बयान सामने आएगा कि कल तुम लोगों को मुंह दिखाने का लायक भी नहीं रहेगा, इसको लेकर ही पिछले एक बार सवाल आता है। For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon.